दोस्तों सब्सक्राइब करो 7 स्टार टेक को और साथ में इस घंटी बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलती रहें। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का 7 स्टार टेक यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मेरा नाम है आशीष पांडे और आज दोस्तों आप अनबॉक्सिंग देखने वाले हैं Realme बड्स की, जो अभी नए नए लॉन्च हुए हैं। और हम देखते हैं कि ये कैसा होने वाला है। और मैं अगर इसकी प्राइस की बात करूं, ये 500 रुपए का दोस्तों मैंने अमेजोन से ऑर्डर किया है। और देखते हैं कि ये कैसा होने वाला है, इसकी साउंड कैसी है, क्या आपको लेना चाहिए या नहीं। साथ ही में दोस्तों मैं एक गिव अवे भी कर रहा हूं, मतलब एक Realme बड्स आप में से कोई एक जीत सकता है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों। एंड में मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे जीत सकते हैं। और आइए सबसे पहले आप इसकी अनबॉक्सिंग हम देखते हैं दोस्तों। तो आइए चलिए दोस्तों करते हैं इसको अनबॉक्स। और सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पर Realme बड्स का जो बॉक्स है वो कुछ इस तरीके का दिखता है। यहाँ पर ये काफ़ी अच्छा कलर है इसका, येलो कलर का। और इधर साइड में आप देख सकते हैं Realme की ब्रांडिंग है। और बॉक्स पे अगर मैं इसके स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो यहाँ पर आपको 11 mm का ड्राइवर मिल जाएगा इसका, और 106 डेसिबल की इसकी साउंड है। इसकी प्राइस की बात करी जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 699 यहाँ पर लिखा हुआ है। पर अगर आप इसको अमेजोन पे लेंगे तो वहाँ पर दोस्तों आपको ये 499 का मिल जाएगा। मैंने अमेजोन से ही इसको मंगाया है, तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया है, चेक कर सकते हैं और वहाँ से आप इसको आराम से मंगा सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि अंदर से ये बॉक्स कैसा होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले मैं इसका यहाँ पर तो कुछ इस तरीके का आप देख सकते हैं कि बॉक्स यहाँ पर दिखता है। तो यहाँ पर पैकेजिंग आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है और बॉक्स हो गया है खाली। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ पर जो ये आपको बॉक्स है ये कुछ इस तरीके का यहाँ पर मिलता है। तो चलिए मैं इसको खोल लेता हूँ। और सबसे पहले यहाँ पर हमें कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स देखने को मिल जाती हैं, तो चलिए इनको हम बाद में देखेंगे। और उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है कुछ यूज़र मैनुअल टाइप का, आप इसको पेपर वर्क कह सकते हैं, यूज़र गाइड है ये। तो चलिए इसको साइड कर देते हैं। और अगर नीचे की तरफ यहाँ पर अगर हम इसको देखें तो ये कुछ इस तरीके का यहाँ पर आपको जो आपका दोस्तों ईयरबड है मेन, वो यहाँ पर कुछ इस तरीके के पैकेजिंग में आता है। तो वैसे इसकी पैकेजिंग को तो मैं 10 में से 10 दूंगा। काफ़ी अच्छी पैकेजिंग यहाँ पर किया हुआ है, इसको काफ़ी अच्छे से रिप्रेजेंट किया है। और बाकी आपको बॉक्स में इसके अलावा कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। तो बॉक्स हो चुका है खाली। और देखते हैं ईयरफोन्स की तरफ। तो ईयरफोन्स को अगर हम देखें तो ये कुछ इस तरीके के आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर वायर क्वालिटी की बात की जाए तो वायर क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, टेंगल फ्री वाला वायर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसके ऊपर एक कपड़े की लेयर लगी हुई है, मतलब ये वो वाली वायर है जो आप नॉर्मली आपको जल्दी ये देखने को नहीं मिलता है। यहाँ से जितना भी है यहाँ से आपको नॉर्मल वायर मिलता है। और यहाँ पर अगर हम जैक को देखें तो 3.5 mm का जैक आपको मिल जाता है जो कि निकल प्लेटेड है। और यहाँ पर अगर हम ईयरबड्स को देखें तो ये कुछ इस तरीके के आपको देखने को मिलते हैं, आप इनको देख सकते हैं। और ये मैग्नेटिक है, तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर काम करते हैं। और इसके नीचे प्लस आपको ये जो येलो कलर का दिया हुआ है ये अलग से ये थोड़ा सा लुक बनाता है, तो काफ़ी अच्छी बात है। और अगर ईयर टिप्स की मैं यहाँ पर बात करूँ तो ये भी काफ़ी यहाँ पर अच्छी क्वालिटी के आपको मिल जाते हैं, सिलिकॉन के बने हुए हैं ये। तो ये काफ़ी अच्छे चलते हैं और बहुत ही बढ़िया है। तो यहाँ पर ईयरफोन कुछ इस तरीके का लुक देते हैं, साथ ही में हल्के से बैंड हैं, तो आपके कान में काफ़ी अच्छे कंफर्टेबल बैठ जाएंगे। और मैं इसको पर्सनली अभी काफ़ी चेक करके आपको बताता हूँ कि इसकी साउंड कैसी है। सबसे पहले मैं आपको ज़रा थोड़ा सा इसकी टेस्टिंग दिखा देता हूँ कि इसकी साउंड क्वालिटी आपको कैसी मिलने वाली है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको कोई भी इसमें सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं साउंड फुल हो गया है। अगर मैं यहाँ पर आपको माइक के करीब इसको ले जाके दिखाऊं तो आपको आवाज़ शायद समझ में आ रहा होगा कि साउंड अच्छा है। मैंने अच्छी खासी यहाँ पर आप देख सकते हैं दूरी मेंटेन की हुई है।
तो दोस्तों आपको अनबॉक्सिंग तो पसंद आई होगी, साथ ही में ये जो ईयरफोन्स हैं दोस्तों ये भी आपको बहुत पसंद आने वाले हैं। और अगर बात करूं मैं इसकी साउंड क्वालिटी की तो दोस्तों साउंड को मैं यहां पर 10 में से 9 नंबर दूंगा, क्योंकि काफी अच्छी साउंड है यहां पर और साउंड मेरे को काफी अच्छी लगी और बहुत ही अच्छा इसमें बेस भी आपको देखने को मिलता है। 500 रुपए में इतनी अच्छी क्वालिटी वाली लीड और रियलमी जैसा ब्रांड, तो ये यहाँ पर दोस्तों कोई भी घाटे का सौदा नहीं है और ये कोई स्पॉन्सर वीडियो भी नहीं है। मैं इसको खुद खरीद के मैंने इसका रिव्यू किया है और पर्सनली मुझे काफी अच्छा लगा। और साथ ही में यहाँ पर जो ये वायर की क्वालिटी है ना दोस्तों ये मेरे को काफी अच्छी लगी है और ईयरबड्स भी काफी कंफर्टेबल हैं और आपको इसके साथ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स भी मिल जाती हैं। आपके जो भी ईयर का साइज होगा उस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं और ये कुछ इस तरीके से काफी आरामदेह हैं, तो आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं। तो ये यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपके कान में फिट हो जाता है और तो ईयरबड का जो इसका डिजाइन है दोस्तों उसकी वजह से ये काफी अच्छे से आपके कान में फिट होता है। और दूसरा जो बेस्ट पार्ट है इसका दोस्तों वो ये आपस में चिपक जाते हैं, तो आप इसको एक डॉक्टर की तरह स्टेथोस्कोप भी बना के अपने गले में इस तरीके से आप इसको होल्ड कर सकते हैं। मान लीजिए आपको कोई बातचीत अगर किसी से करनी हो दोस्तों। और साथ ही में अगर बात करी जाए तो इसमें माइक और आपको अच्छा खासा एक पैनल मिल जाता है, तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है। ऑल ओवर दोस्तों काफी अच्छी क्वालिटी के ये ईयरफोन्स हैं, 500 रुपए में काफी अच्छी चीज है। अगर आप दोस्तों इसको खरीदना चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उसके थ्रू आप जाके डायरेक्ट इसको खरीद सकते हैं और काफी अच्छे हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसके गिव अवे की, तो आप में से कोई एक व्यूअर ही इसको जीत सकता है जो मेरा सब्सक्राइबर होगा। तो आपको बस इतना करना है, चैनल तो आपने सब्सक्राइब कर ही रखा होगा, बस इस वीडियो को शेयर करिए दोस्तों और इस पे एक कमेंट करना है आपको। और साथ ही में जिस दिन भी दोस्तों इस पे 200 लाइक्स आ जाएंगे मैं उस दिन विनर अनाउंस कर दूंगा मेरे इंस्टाग्राम पे। तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी अगर नहीं फॉलो करते हैं तो कर लेना, यूजर आईडी आपको यहाँ पर दिख जाएगी और वहां पर जिस दिन भी इस वीडियो पे दोस्तों 200 लाइक्स आ जाएंगे मैं उस दिन विनर अनाउंस कर दूंगा। और इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर देना और चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही रखा होगा। तो थैंक यू दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए।